सावन का महीना तो त्योहारों से भरा होता है, तो सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ एक थाली शेयर की जाए जो कि सावन स्पेशल है, बिना लहसुन प्याज की है, सात्विक है और फेस्टिव है। बहुत सारी रेसिपीज हैं, बहुत इजी रेसिपीज हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। उससे पहले आप लोगों को अपने किशोरी जी और लाला के दर्शन करा देते हैं, जिन्होंने किया है सावन वाला श्रृंगार, यानी सब हरा हरा पहना हुआ है। आज नाग पंचमी है, तो उस पे हमने ठाकुर जी का श्रृंगार किया है। तो आप लोग दर्शन करिए। हेलो फूडीज, वेलकम टू रसोई का स्वाद। कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। तो कैसे लग रहे हैं हमारे लाला और कैसे लग रहे हैं हमारे जगन्नाथ जी, नजर ना लगाइएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने चने को हमने रात में भिंगा दिया था। नागपंचमी वाले दिन हमारे यहाँ चने जरूर बनते हैं। आपके यहाँ क्या क्या बनता है और क्या नहीं बनता है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आपने त्यौहार के लिए क्या क्या तैयारियां कर ली हैं वो भी ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले हमने चनों को अच्छी तरीके से रात भर भीग चुके हैं, बहुत अच्छे से भीग चुके हैं। वॉश कर लिया है, कुकर में डाल दिया है। हल्दी और नमक डालेंगे, थोड़ा पानी डालेंगे, थोड़ा चने से ऊपर, एक उंगल ऊपर रहे इतना पानी डालेंगे, प्रेशर लगा देंगे और इसको 2 सीटी आने देंगे तेज आंच पे, और उसके बाद 3 से 4 सीटी लो फ्लेम पे कर देंगे। खीर के लिए हमने चावल भिंगा दिया था, तो मेरे पास ये बासमती वाला चावल था, जो जिससे खीर तो बहुत अच्छी बनती नहीं है। वो गोविंदो भोग वाला चावल मेरे पास नहीं था, तो हमने क्या किया, इसी को मिक्सी में चला करके इसको थोड़े से छोटे छोटे पीसेस में कर दिया है। दूध को बॉईल कर लिया था, और ये हमारा गाय का दूध है, क्योंकि ठाकुर जी का भोग लग रहा है तो सब गाय के दूध से ही बनेगा। तो गाय का दूध 1 लीटर दूध है, उसमें हमने ये ले लिया था चावल। और इस चावल को पिसने के बाद, मतलब बिल्कुल बारीक नहीं पिसा है, हल्का दरदरा सा किया है और इसको डाल दिया और एक साइड रख दिया है। क्योंकि भाई जब थाली बनाओ तो सारी गैस का यूज करना पड़ता है और सब तरह से हाथ चलाना पड़ता है। तो हमने खीर रख दिया है एक तरफ। अब तेल गरम किया था, आलू गोभी की सब्जी बनाने जा रहे हैं, उसमें 5 फोरन का तड़का लगाया है। और आलू गोभी को पहले हम इसमें तेज आंच पे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मसाला तैयार करते हैं आलू गोभी के लिए। तो करी पत्ता लिया है, थोड़ी सी काली मिर्च है, हरी मिर्च है, धनिया की सूखी वाली धनिया है, सौंफ है और जीरा है। ये मसाला हम बनाएंगे। इस मसाले को बना करके एक बार आलू गोभी की सब्जी जरूर ट्राई करिएगा, मजा आ जाएगा आपको। अब आप देखिए हमारी आलू गोभी खूब अच्छी तरीके से ये फ्राई हो रहे हैं। ऐसा करने से ना आपके, मतलब बहुत ज्यादा आपको तेल की जरूरत नहीं पड़ेगी, जैसे हलवाई तल करके निकालते हैं ना, उसकी भी जरूरत नहीं पड़ेगी, और बहुत अच्छे से आपकी आलू गोभी फ्राई भी हो जाएंगे। अब हमने फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया है। इसमें हल्दी और नमक डाल देंगे, स्वाद के हिसाब से नमक डाल दीजिए, हल्दी डाल दीजिए, और जो हमने मसाला भी तैयार किया था ना वो डालिए। और इसके अलावा इसमें हम कोई और मसाला नहीं डालेंगे, मतलब यही है पूरा मसाला, गरम मसाला कह लीजिए, चाहे धनिया जीरा जो है सब यही है। और इसको डालेंगे। हल्का सा इसमें हम दिखाना भूल गए हैं, मतलब कि वीडियो क्लिप नहीं आ पाई है, थोड़ा सा पानी का छींटा लगा दीजिएगा और इसके बाद इसको ढक करके लो फ्लेम पे हम पकने देंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे। काफी अच्छे से पक गए हैं चावल हमारे, और काफी कुछ गाढ़ी हो गई है ये खीर हमारी। तब हमने इसमें चीनी डाल दी है, वो आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल दीजिएगा। थोड़े से केसर के धागे डाल दिए हैं, और फिर थोड़ी देर हम पकाएंगे, क्योंकि अब हमने चीनी डाली है तो फिर वो अपना पानी छोड़ेगी और ये खीर हमारी फिर से थोड़ी सी पतली हो जाएगी। ये देखिए खीर हमारी बहुत कुछ पक चुकी है, बिल्कुल, मतलब बस बंद करने वाले हैं हम 5 मिनट में। तो उससे पहले हमने थोड़े से मेवों को फ्राई कर लिया था, हल्का सा घी डाल करके वो डाल दिया है, चिरौंजी डाल दी है। मेवे में आप अपनी पसंद से मेवे आप ले सकते हैं। और फिर ये मेवे डाल करके हम 5 से 6 मिनट और इसको पकाएंगे। बीच बीच में हमने कहा ना, आप अपनी सब्जी पे भी जरूर ध्यान दीजिएगा। ये देखिए खीर की टेक्सचर देख करके ही आपको लग गया होगा कि खीर बहुत अच्छे से पक चुकी है। गैस ऑफ करने के बाद हमने थोड़ा सा इसमें केवड़ा जल डाल दिया है। आप चाहें तो पहले ही इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। अब ये ठंडी होकर के भी खीर बहुत गाढ़ी हो जाती है, तो इसीलिए अब इससे ज्यादा गाढ़ा हम नहीं करेंगे। इसको ढक करके रख देंगे। खीर हमारी तैयार हो चुकी है। आलू गोभी की सब्जी भी काफी कुछ हमारी तैयार हो चुकी है। और आप देख रहे हैं जिस तरीके से हमने इसको बनाया है, इस तरीके से आपकी गोभी कभी भी गलेगी नहीं। जैसे कई लोग गोभी आलू बनाते हैं ना, और गोभी एकदम मैश सी हो जाती है, आलू मैश हो जाते हैं, ऐसा आपको बिल्कुल भी इस तरह से अगर आपने सब्जी बनाई तो नहीं लगेगा। थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है और धनिया की पत्ती डाली है, ढक करके रख दिया है। सब्जी हमारी तैयार हो चुकी है। आइए पनीर की सब्जी की तैयारी करते हैं। तो मसाला एक बनाएंगे, जिसमें कि हमने थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है, थोड़ा सा पत्थर का फूल जो होता है वो डाल दिया है, जायफल है, जावित्री
जावित्री है, लौंग है, छोटी इलायची है, जीरा है, शाहजीरा है, मतलब बेसिकली जितना भी आप गरम मसाला लेते हैं ना, और इसमें से अगर कोई भी मसाला आपके पास नहीं है, आप जो भी गरम मसाला यूज़ करते हैं सिंपल आप वही यूज़ कर सकते हैं। और इसमें हमने डाल दिया है 2 चम्मच के करीब काजू, थोड़ा सा अदरक, थोड़ी हरी मिर्च और 1 बड़ा चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया है। आप चाहें तो साबुत धनिया भी साथ में पीस सकते हैं। पहले हमने सूखा पीस लिया जिससे कि अच्छी तरीके से ये पिस जाए, और उसके बाद हम इसमें पानी डाल करके इसका अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल फाइन सा पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। तो जैसे मैंने आपको बताया ना कि इसमें से अगर आपके पास कोई भी मसाला नहीं है तो ये मत सोचिए कि आपकी सब्जी अच्छी नहीं बनेगी, आपकी सब्जी वैसी ही अच्छी बनेगी। जो आप नॉर्मल घर में गरम मसाला यूज करते हैं वही आप पूरा ले लीजिए। एक बड़ा टमाटर ले लिया है, उसको भी साथ में पिस लिया है, तो हमारा ये बेस तैयार हो गया है मसाले का। तेल गरम किया है तो हमने सरसों के तेल में ही ये सब्जी बनाई है। आप अगर सरसों का तेल पसंद नहीं करते हैं तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेजपत्ता डालेंगे, जीरा डालेंगे, हींग डालेंगे तड़के में, और उसके बाद जो ये मसाला हमने पिस करके रखा है वो डाल देंगे। फ्लेम को एकदम लो रखिएगा, और थोड़ा सा पानी इसमें डाल करके भी हम डाल देंगे क्योंकि इसमें काफ़ी मसाला लगा हुआ था। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और फिर हम इसमें नमक डाल देंगे, और इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे, चलाएंगे और इस मसाले को हम पकने देंगे। क्योंकि हमने इसमें टमाटर डाला है तो इसीलिए फटाफट जल्दी बनाने के लिए हमने नमक अभी डाल दिया है। आप अगर अभी नहीं डालना चाहते हैं तो आप बाद में भी डाल सकते हैं, क्योंकि मुझे ठाकुर जी को भोग लगाना था और लेट हो रहा था तो मसाला फटाफट पक जाएगा, इसीलिए नमक डाल दिया है। ढक करके इसको पकने देंगे। जब तक ये पक रहा है तब तक हम इसकी एक और तैयारी कर लेते हैं। थोड़ा सा छोटा सा पनीर का एक टुकड़ा लेंगे और 2 से 3 चम्मच के करीब एकदम गाढ़ा दही लेंगे, और फ्रेश दही लीजिएगा, खट्टा दही नहीं लीजिएगा। इसको हम ब्लेंड कर लेंगे तो इससे ना बहुत अच्छी सी क्रीम, हमारी एक क्रीम जैसा तैयार हो जाएगा। मसाला हमारा भुन रहा है। अब इसको हम फ्लेम देखिए हमेशा लो रखिएगा, फ्लेम बिल्कुल भी तेज नहीं करिएगा, और मसाले को थोड़ा सा हम चलाएंगे, और इसके बाद हम ये जो हमने अभी दही वाला पेस्ट बनाया है वो डाल देंगे, और इसको डालने के बाद इसको लगातार चलाते हुए रहिएगा, नहीं तो आपके दही के फटने के चांसेस रहेंगे। जब एक अच्छा सा बॉईल आ जाएगा तब हम इसमें मटर डाल देंगे। तो हम बना रहे हैं मटर पनीर की सब्जी, और वो भी बिना लहसुन प्याज के। मटर डाल देंगे और इसको ढक करके लो फ्लेम करके इसको पकने देंगे, तो मसाले के साथ ही मटर भी हमारी अच्छी पक जाएगी। आइए तब तक हम अपनी कचौड़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो कचौड़ी के मसाला बनाते हैं, तो उसके लिए हमने 1 चम्मच मीठी वाली जो सौंफ होती है वो ली है, और 1 बड़ा चम्मच मोटी वाली सौंफ ली है, थोड़ी सी काली मिर्च ली है, 2 हमने लाल मिर्च ली है, और 1 बड़ा चम्मच हमने साबुत धनिया का लिया है, 1 टुकड़ा अदरक का लिया है। सारी चीजें हम पिस लेंगे तो ये हमारा मसाला तैयार हो जाएगा कचौड़ी के लिए। ये देखिए मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुन रहा है। अभी हम ढक करके और पकाएंगे जब तक कि अच्छा सा रोगन ऊपर ना आ जाए। मसाला जैसे ही पिस करके निकालेंगे, उसी जार में हम अपनी मूंग की दाल और उड़द की दाल दोनों बराबर मात्रा में ली थी और 3 घंटे के लिए भिंगाया था, बहुत अच्छी सी भीग गई थी। ये देखिए कितना अच्छा सा रोगन ऊपर आ गया है, मतलब मसाला हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयार हो चुका है। इसमें हम 1 ग्लास, आधा ग्लास, 1 ग्लास के करीब हम पानी डाल देंगे। पानी गरम डालिएगा इसमें, और इसको हम चलाएंगे, और ग्रेवी की कंसिस्टेंसी जैसी आपको रखनी है उस तरीके से आप ले सकते हैं। तो हमारी दाल पिस चुकी है। दाल में पानी बिल्कुल भी नहीं डालिएगा, और हल्का सा दरदरा रखिएगा, बहुत बारीक नहीं करिएगा। जो मसाला बनाया था वो डाल देंगे, स्वाद के हिसाब से नमक डाल देंगे, और कलौंजी डाल देंगे, अमचूर डाल देंगे, और खूब ढेर सारा हींग डाल देंगे। ये सारे मसाले हम इसमें डाल देंगे। हमारी सब्जी देखिए बहुत अच्छा सा कलर ऊपर आ गया है। अब हम इसमें कसूरी मेथी और पनीर डाल देंगे। थोड़ी देर और 5 से 7 मिनट और हम इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे, और हमारी पनीर की सब्जी बन करके तैयार हो जाएगी। देखिए जो लहसुन प्याज के बिना वाली सब्जी होती है ना, वो थोड़ा सा जल्दी पकती है, क्योंकि इसमें मसाले बहुत देर तक हमें पकाने की जरूरत नहीं पड़ती है। अब हम इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे। जो हम कचौड़ी का मसाला तैयार कर रहे थे उसमें हमने कसूरी मेथी डाल दिया है। अब इसको कुछ और अच्छा बनाने के लिए हम इसमें जो है आधा कप हमने लिया है सूजी। तो ये बारीक सूजी है, अगर मोटी सूजी हो तो मिक्सी में डाल करके इसको पिस लीजिएगा। और धनिया की पत्ती डाल दी है, ऑप्शनल है, हो तो आप डाल दीजिएगा। 2.5 कप के करीब हमने आटा लिया है गेहूं का, वो डाल देंगे। 1/4 कप के करीब हम इसमें कुकिंग ऑयल डाल देंगे, कोई भी आप ऑयल डाल दीजिएगा। मैंने पीनट ऑयल डाला है, कोल्ड प्रेस। सारी चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, जरूरत लगे तो थोड़ा सा पानी डालेंगे, और एकदम सख्त इसका आटा तैयार करेंगे।
पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि इसमें ऑलरेडी बहुत मॉइस्चर है दाल में। तो इसको एकदम सख्त आटा हम बिल्कुल तैयार करेंगे और 15 से 20 मिनट के लिए इसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे। आइए देखते हैं, ये देखिए हमारी सब्जी बिल्कुल बन करके तैयार है। गैस हमने ऑफ कर दी है, इसमें धनिया की पत्ती डालेंगे और बस ये सर्व करने के लिए तैयार है। तो लीजिए हमारी सब्जियां बन करके बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं। अब हमारी चने की बारी है। तो प्रेशर निकल चुका है कुकर में से। पैन लेंगे, उसमें तेल डाल देंगे सरसों का और इसमें जीरे का तड़का लगाएंगे। मेरे पास वो गोल वाली जो ढेले वाली हींग होती है ना, वो है, तो इसीलिए हमने इसको पानी में भिगो के रखा, हम बाद में डालेंगे। इस चने में हम सिर्फ जीरे और हींग का तड़का लगाएंगे, बाकी और हम कुछ भी नहीं डालेंगे। हल्दी नमक ऑलरेडी हम अपने चना जब हम बॉईल कर रहे थे तब डाला था। तो इसमें सिर्फ हींग और जीरे जीरे का जो है इसमें आएगा स्वाद, बहुत ही अच्छा ये चना लगता है। और इसको पानी के साथ ही डाल देंगे और इसको ढक करके स्लो फ्लेम पे इसको अच्छे से पकने देंगे जब तक हम अपनी पूड़ी कचौड़ी यहाँ तल लेते हैं। तो ये हमारा पूड़ी का आटा है, बिल्कुल सिंपल सा पूड़ी का आटा है, बस सख्त सा आटा है। मैंने कोई मोयन नमक कुछ भी इसमें नहीं डाला है। सिंपल पूड़ी का आटा बेला करा है और अपनी पूड़ियाँ बेल लेंगे। पूड़ी के लिए ऑयल का फ्लेम, मतलब ऑयल का जो टेम्परेचर है वो अच्छा गर्म होना चाहिए। तो एक तरफ हमने कढ़ाई पे तेल रख दिया है गर्म करने के लिए और अब हम अपनी कचौड़ी भी बेल लेते हैं। तो कचौड़ी जैसी आपको साइज बनानी हो उस तरीके से रखिएगा, बस पूड़ी से हल्का सा थिक रखिएगा क्योंकि ये कचौड़ी है तो थोड़ी सी मोटी मोटी रहती है, हल्की सी मोटी, बहुत मोटी मत बनाइएगा क्योंकि हम खस्ते नहीं बना रहे हैं, हम कचौड़ी बना रहे हैं। तो बस इसको थोड़ा सा मोटा और थोड़ा सा छोटा मैंने बनाया है, पूड़ी को थोड़ा सा बड़ा बनाया। ये देखिए इतनी थिकनेस रखी है। गैस पे हमारा जो ऑयल है वो अच्छा गर्म हो चुका है। तो आइए सबसे पहले हम अपनी पूड़ियाँ निकाल लेते हैं क्योंकि तेल का टेम्परेचर काफ़ी अच्छा गर्म है। तो पहले पूड़ियाँ निकाल लेंगे, फिर फ्लेम को लो कर देंगे और फिर उसके बाद हम जो है अपनी कचौड़ियाँ निकाल लेंगे। लीजिए हमारी फूली फूली सी पूड़ियाँ बन करके तैयार हो चुकी हैं। अब हम इसमें कचौड़ी डाल देंगे। तो तेल हमें तब भी गर्म लग रहा था तो मैंने एक साथ 4 डाल दी हैं जिससे कि टेम्परेचर इसका कम हो जाएगा। और हम देखिए कचौड़ियाँ भी खूब फूली-फूली बनी थी और लीजिए हमारी कचौड़ियाँ भी बस बन कर के तैयार हो गई हैं। आइए हम देख लेते हैं कि हमारे चने का क्या हाल है। तो सारी चीज़ें हमारी तैयार हो चुकी हैं, थाली के सारे कंपोनेंट तैयार हो गए हैं। लीजिए हमारा पानी जितना था चने का वो सब सूख गया है, चना भी बिल्कुल तैयार हो चुका है, बिल्कुल फूल गया है, बहुत सॉफ्ट हो गया है और सिर्फ जीरे और हींग की इतनी अच्छी खुशबू इसमें से आ रही है। धनिया की पत्ती डाल दीजिए। आप ये इसको ऐसे भी कभी भी आपको शाम के टाइम ना चाय वाय के साथ अगर मन करे तो बहुत ही हेल्दी स्नैक होता है ये। केवल इस तरीके से लीजिए हमारी थाली बन करके तैयार है। तो होप करती हूँ फ्रेंड्स कि आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलती हूँ ऐसी एक इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।